हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं ट्रक के लिए हमें कुछ इस तरह का डब्बा और एक मिठाई का डब्बा चाहिएगा। इसके ऊपर मैंने कवर चढ़ा दिया है। तो आइए सबसे पहले हम इसको कवर कर देते हैं चार्ट से। इस डब्बे को हमने कवर कर दिया है और इसके ऊपर मैंने TA बनाकर ये टाटा लगा दिया है। चलते हैं हम टायर्स पे। तो मैंने अभी इसके टायर लगाए हैं। मैंने इसके 6 टायर लगाए हैं, 2 आगे और 2 पीछे और 2 बीच में। तो आप ये कहाँ से भी ले सकते हैं, अपनी पुरानी गाड़ी के भी ले सकते हैं। अब आपका जो पीछे का जो डब्बा था, इसको आप यहाँ कुछ इस तरह इसको चिपका दीजिए। ये आपको बाज़ार से मिल जाएगा। ये मामूली कागज़ है। तो ये ऐसे ऊपर और नीचे बंद होगा। तो इसका ऊपर मैंने ट्रंक लिख दिया। अब आपका बचा आगे का हिस्सा। तो आगे के हिस्से मैंने जो मिठाई का डब्बा लिया था, तो उसके ऊपर मैंने कुछ इस तरह ये बना दिया है ट्रक के ऊपर। तो इसको आपको यहाँ पर कुछ इस तरह लगाना है। तो मैंने आप देख सकते हैं इसमें डाल दिया। और अब आप ये टायर भी तैयार हो चुके हैं और अब सब कुछ तैयार हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ये यहाँ से बंद होगा, तो आप यहाँ से खोल सकते हैं। और मैंने इसके यहाँ से काट दिया था, ये भी आप काट के और इसके अंदर आप कोई भी सामान रख सकते हैं अपना। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। थैंक यू। गुड बाय फ्रेंड्स।